23 तारीख का थर्सडे। और आज जो हमें एक पेडिग्री का पैकेट मिला और रोटी है बाल्टी भर कर जो है। तो ये है, अब हम शुरू करने जा रहे हैं अभी का वितरण। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, हाँ ये लो लड़को, आओ जल्दी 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 आओ। हेलो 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 हेलो, आप ये लो, आओ जल्दी आ जाओ। हेलो ये लो ट्रॉली खाते हो तो खाओ, खाना नहीं चलो खाओ। नहीं नहीं मैंने कहा डॉक्टर साहब ये लोग रोटी खा रहे हैं, अच्छी बात है। वो डॉक्टर साहब हैं, ये उनका दामाद है, उनकी बेटी है, ये उनकी पत्नी है। तो स्टॉप कर लेना, ज़्यादा लंबा क्या। ठीक चलो आ जाओ। ठीक खाओ, ये लोग तब तक रुकेंगे नहीं ना, समझो। चलो खाओ। ये से लाइट मारना था, ये कटा गया वो, ये दवाई भी नहीं लगता। लो ये लो रोटी खाओ। लो ये लो। वैसा ही है, मेरा ज़्यादा मुश्किल है।